अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपको नोकिया 150 की चार्जिंग का सलूशन बताएंगे कि चार्जिंग का हल किस तरह किया जाता है अगर मोबाइल चार्जिंग ना कर रहा हो। तो हमने इसके अंदर प्लग इन किया है, लेकिन ये चार्जिंग नहीं कर रहा है। इसको ओपन करते हैं, इसको चेक करते हैं इसका क्या मसला है। सबसे पहले आपने इसका कवर उतार लेना है, इसकी बैटरी निकाल लेनी है। उसके बाद आपने इसका सिम कार्ड निकाल लेना है। सिम कार्ड निकालने के बाद आपने इसके स्क्रू खोलने हैं। आप T5 यूज़ कर सकते हैं नोकिया पर। T5 से आसानी से इसके नट बोल्ट खुल जाते हैं। उसके बाद आपने इसके ऊपर वाली केसिंग जो है ना आराम से निकालनी है, ताकि ब्रेक ना हो और हमारा सेट आसानी से खुल जाए, कोई नुकसान भी ना हो। इसके ऊपर वाली ये निकाल लेनी है। उसके बाद इसका मदरबोर्ड इसकी केसिंग से अलग कर लेना है। उसके बाद हम इसका जैक निकाल ले रहे हैं। हीट गन के जरिए जैक निकाल देते हैं। देखो ये आसानी से जैक उतर गया है। इसको साइड पे रख दें। उसके बाद ये न्यू जैक लिया है हमने, इसको हम हीट गन के जरिए दोबारा लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, आसानी से हमारा जैक लग गया है। उसके बाद इसके जो पॉइंट है मेन, उसको काविया के साथ सोल्ड कर दें ताकि बिल्कुल फ्रेश हो। उसके बाद आपने इसको वॉश कर लेना है थोड़ा सा थिनर डालकर, और फिर इसको बॉडी के अंदर बंद कर देना है, क्योंकि हमारा जैक न्यू लग चुका है। इस तरह आपने सबसे पहले फ्रंट में इसकी मदरबोर्ड को फिट कर लेना है एलसीडी में। उसके बाद इसकी जो हड्डी जिसे कहते हैं आप केसिंग इसकी मेन, उसको लगाएंगे। देखिए आसानी के साथ ये हमारा मोबाइल फिट हो गया है। उसके बाद बैटरी डाल कर चेक करें आया कि हमारा जैक वर्क कर रहा है या नहीं, जो हमने न्यू जैक लगाया है। देखिए दोस्तों, हमारा जैक काम कर रहा है, 100% काम कर रहा है। देखो चार्जिंग होने लगी है अभी।